अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मैं हूं हामिद खां। मैं अपना रिंग नेक का सेटअप शुरू करना चाह रहा था। मैंने नेट पे वीडियोस देखी हैं, बहुत सारी वीडियोस, बहुत सारे लोगों ने रिंग नेक का काम शुरू किया है, रिंग नेक का सेटअप शुरू किया है। मेरे दिल में भी चाहत उठी कि मैं भी रिंग नेक का काम शुरू करूं। तो सबसे पहले काम कहाँ से शुरू किया मैंने? सबसे पहले मैंने सोचा कि भाई रिंग नेक काठा, ग्रीन रिंग नेक काठा होता है, ये आम बंदा इनको परचेज़ भी कर लेता है। और शुरू शुरू में जो कारोबार शुरू करते हैं या कोई ऐसा सेटअप शुरू करते हैं, उनको लॉस भी होता है, परिंदे मर भी जाते हैं, आई मीन एक्सपायर हो जाते हैं और उड़ भी जाते हैं। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। मैंने रिंग नेक का इसीलिए सोचा, ये ग्रीन रिंग नेक काठा है जो, अगर इसमें ये ज़्यादा महंगे नहीं है तो मतलब इनको, इनसे काम शुरू किया जाए और अगर खुदा न खास्ता ऐसा कोई लॉस हो भी जाता है तो फिर जो है कि इतनी ज़्यादा टेंशन नहीं होती। तो मैं कराची लालूकेत मार्केट से परचेज़ करके लाया था। तो रहता तो मैं बेसिकली पत्तों की हूँ, तो मेरा जाना कराची हुआ, तो मैं कराची से परचेज़ करके लाया था ग्रीन रिंग नेक काठा के। उन्होंने मुझे पट्ठे पट्ठे सेल करके, मतलब ये पट्ठे हैं, मुझे ये बोल के दिया था। तो मुझे तो इतनी पहचान नहीं थी, पर इनके ट्रिम किए हुए थे और वो थी सारी मादीज़। एज का भी मुझे पहचान नहीं थी, इस एज कितनी होती है, कैसे पहचान होगी, नर की मादी की कैसे पहचान होगी। तो मैंने ला के यहाँ पे छोड़ दिए, एक टम्परेली सा पिंजरा बनाया हुआ था, उसमें छोड़ दिए। उस पिंजरे में से मैंने, जैसे दरवाज़ा बड़ा था, एक पकड़ने लगा, उसमें से वो उड़ गया। तो एक उड़ निकल गया बाहर और वो उड़ गया, मतलब 5 रह गए। उसके बाद कुछ दिन बाद मैंने फिर उसको दूसरे केज में शिफ्ट कर दिया, उससे बेस्ट, उससे अच्छा थोड़ा सा केज बनाया, उसमें शिफ्ट कर दिया उसको। एक दिन गलती से मैं उसका डोर खुला छोड़ दिया और उसमें से फिर एक निकल गया, फिर वो 4 रह गए। 4 रहने के बाद फिर मैं एक दिन शादी में चला गया, इनको डाल के गया था दाना वगैरह। ये देखें, ये मिक्स दाना डाला हुआ है, सीड डाली हुई है, तो मैं डाल के चला गया था 2 दिन का। तो उसमें से एक एक्सपायर हो गया, जिसका हेड था येलो कलर का। जैसे ये देखें, एक मादी बैठी हुई जिसका हेड येलो है, तो वो मैं छोड़ के चला गया। तो वो एक आके देखा तो एक एक्सपायर हुआ था। अब ये 3 बचे मेरे पास। तो फिर मैंने सोचा कि इनके लिए एक केज होना चाहिए ऐसा जो इनको बिल्कुल इनके लिए ही हो। फिर मैंने ये केज बनवाया, ये देखें। अब ये केज की हाइट है इसकी 2.25 फीट और इसकी लंबाई है 4 फीट और इसकी डेप्थ है 2 फुट। नीचे ट्रे लगी है और ऊपर इसकी छत लगी है। और ये केज बनवाया मैंने, इसका सामान ला के दिया वर्कशॉप, अपनी वर्कशॉप पे तैयार करवाया। तो इस पर ख़र्चा, सामान का ख़र्चा इसका 5,000 रुपये आया है। और ये एक बॉक्स बनवाया, ठीक है। उसके बाद अब मेरे पास जो है एक मेल है और दो मादी हैं। अब मैं ये सोचा था इस सेटअप को बढ़ाने के लिए, देखिए मैं आपको नज़दीक से क्लोज करके दिखाता हूँ। तो मुझे और चाहिए होंगी, मुझे एक नर और चाहिए होगा, मेल। फिर उसके साथ ये देखिए, ये नर है। ओ देखे ना, वो कोने में ये नर है, मतलब ये गानी इसको आ गई है, तो ये ब्रीडिंग के लिए तैयार है। तो अब मैं ये सोचा था सेटअप को बढ़ाने का, तो इसमें एक केज और बनवाऊँ। एक पेयर के लिए केज ठीक है, दूसरे उसके पेयर के लिए केज और बनवाऊँ और उसमें इसको शिफ्ट करूँ। तो मैंने मार्केट जाके विज़िट की, 3500 रुपये का वो मुझे नर बता रहा था, 1700 रुपये की मादी उसने बताई थी। तो तकरीबन इतने का ही मिलेगा, इससे कम नहीं मिलेगा। तो मैं आपको ये बात बताने का, करने का मकसद ये है, ये मेरी पहली वीडियो है और ये मेरे सेटअप की जो है शुरुआत है। तो शुरुआत में लॉस भी होता है, परिंदे एक्सपायर भी होते हैं, इसलिए महंगे से महंगा परिंदा परचेज़ नहीं करना चाहिए जब काम इंसान शुरू कर रहा होता है। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जैसे एक्सपीरियंस हो जाता है, वैसे वैसे इंसान को अपना काम आगे बढ़ाना चाहिए। अब देखें, ये मैंने ब्रीडिंग के लिए बॉक्स तैयार किया है और ये मैंने बॉक्स इसको इस साइड पे लगा भी दिया है। और ये इसका पीछे डोर है, यहाँ से ये ओपन किया, ये इसका बॉक्स है और ये इस पर सीढ़ी लगी हुई है और ये इस पर
बंद कर दिया इसको, ठीक है। और ये मेरे बर्ड्स हैं, और मेरा इरादा है अब इस रूम को पूरे चारों तरफ पिंजरे ही पिंजरे इसमें लगा दूं और इसको सेटअप को जो है बढ़ाऊं आहिस्ता आहिस्ता। जैसे जैसे इसके ऊपर एक केज बनवाऊंगा और उसके ऊपर रखा जाएगा, ऐसे इसके जो है ना यहाँ पे केज ही केज लग जाएंगे। तो ओके दोस्त, उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ हासिल होगा, क्योंकि जैसे मैंने नया काम शुरू किया है, ऐसे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो शुरू में महंगे परिंदे लेके आते हैं, तो गलती से वो एक्सपायर हो जाते हैं या फिर उड़ जाते हैं, तो बहुत तकलीफ़ होती है। फिर दिल ऐसा दुखता है कि वो दोबारा दिल नहीं करता उस काम को शुरू करने के लिए। तो अब मैंने इनको खाने के लिए क्या डाला है, ये देखें, ये मिक्स सीड है, इसमें सब कुछ ही मैंने डाला है। इसमें दालें डाली हैं, इसमें जो है चावल डाले हैं, इसमें धान डाली है, चावल जैसे साबुत होता है, और उसके बाद मैंने इसमें मकई डाली है, इसमें सूरजमुखी डाली है, इसमें चने डाले हैं, चने की दालें डाली हैं, और भी दाल। ये सेब देखिए मैं मार्केट से लेके आया था परचेज़ करके, जो गले सड़े सेब मिलते हैं उनमें से गले गले काट के मैंने निकाल दिए हैं, बाकी सेब ऐसे रख दिए हैं। अब ये ज्वार का सिट्टा है, सिट्टा रख दिया है। अच्छा ये देखें, कचरी ये होती है, इसको कचरी कहते हैं। इसको बहुत शौक से खाते हैं, बहुत ही शौक से खाते हैं मेरे परिंदे। तो ये देखें ना, ये नीचे खा के फेंके हुए बहुत शौक से खाते हैं। ये देखें इस साइड पे भी। अच्छा ये ट्रे नीचे लगाने का मकसद यही होता है कि इसमें जो कचरा है सारा इसमें आ जाता है नीचे। हम जब भी सफाई करनी होती है हमारे लिए आसानी हो जाती है। इस ट्रे को ऐसे ही निकालते हैं और बाहर निकाल के फेंक देते हैं बार बार में। ये 4-5 दिन बाद आप इसको निकाल सकते हैं, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। अब इसमें देखिए हरी मिर्ची मैंने इनको डाली हुई है, इनको चने भिगो के डाले हुए, इनको टमाटर डाला हुआ है, इनको सेब डाले हुए, इनको सब कुछ ही डाला। जब मैं लेके आया था ये बिल्कुल ही सूखे सूखे दुबले दुबले पतले पतले से थे, और आज माशाल्लाह से मैंने जब ये कल इधर शिफ्ट करे थे वो इनको पकड़ा था, पकड़ के देखा था, तो इनकी सेहत अच्छी बन गई है। और माशाल्लाह जो है ये ब्रीडिंग के लिए अभी तो कितने महीने हैं, 3 महीने मेरे पास हैं। अभी दिसंबर में जाके इनकी ब्रीडिंग स्टार्ट होती है, तो मैं 3 महीने में इनको फुल तैयार कर लूँगा। और मुझे ये कम से कम 3 या 4 पेयर इस बार लगाने हैं, और नेक्स्ट ईयर इंशाल्लाह जो है कि सेटअप को और मज़ीद बढ़ाएंगे। ओके दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।